बिना एग्जॉस्ट लगे हुए भी इसका आवाज दिल्ली तक जा चुका है, बिकॉज दिस वॉज नेवर अबाउट साउंड। और आज अपने बाइक में हम लोग लगाने वाले हैं एग्जॉस्ट। मेरा नाम है आदिल और दिस इज माई सुपर बाइक। I live in a small town of Jharkhand where nobody wants to touch a super bike, so everything I have to do my own और हर एक चीज को मुझे खुद ही करना पड़ता है। There is a delay of installing exhaust because अभी हेडर इतना ज्यादा गर्म है, इसको ठंडा होने में 3-4 घंटे लग जाएंगे। तो ये वाला काम हम लोग कल करेंगे। आज करे सो कल ही करे, कल करे सो कल कर लेंगे यार, कोई दिक्कत नहीं है। कल करने का मकसद ये है क्योंकि मैं आप लोगों को फुल वीडियो दिखाना चाहता हूँ यूट्यूब पे। अगर आपको फुल वीडियो देखना तो मेरे यूट्यूब चैनल पे जा सकते हो, द लिंक इज इन द बायो।